एवरीवन, मैं खुद को गार्डनर नहीं बताती, मतलब मैं गार्डनिंग नहीं करती। मैं खुद को बोलती हूँ प्लांट लवर। ये नहीं कि मुझे ये प्लांट पसंद है, वो प्लांट पसंद है, ये नहीं पसंद, नहीं, मुझे सब पसंद है। मैं चाहती हूँ रास्ते पे मैं कोई भी ट्री देख लेती हूँ, है ना, कोई भी पेड़, जैसे आम का पेड़ हो, गुआवा का पेड़ हो, और कोई भी हो, मुझे तो सब भी पसंद आते। और अब हमारे यहाँ तो ऐसा है कि हर तरफ ट्री ही ट्री है ना, हर तरफ